आज हम बनाएंगे गोंद के लड्डू का पाउडर, जो कि प्रेगनेंसी में या फिर जिनकी आई साइट वीक रहती है उनके लिए बहुत फ़ायदा करता है। और ये बोन्स को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है, या फिर अगर आपके जॉइंट्स में पेन रहता है तो उसके लिए भी ये बहुत अच्छा है। तो बस कुछ सिंपल स्टेप्स के साथ इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम पैन को गरम करके उसमें 1 बड़ी चम्मच घी डालेंगे। उसके बाद मैंने आधा कटोरी सूजी ली है, इसको हम कलर चेंज होने तक भूनेंगे। इसके आप लड्डू भी बना सकते हैं या फिर ऐसे ही आप पाउडर बना के दूध के साथ खा सकते हैं इसको नॉर्मली। सूजी का कलर चेंज हो गया है तो उसको मैंने एक परात में निकाल लिया है, या फिर आप भगोने में निकाल के उसको ठंडा करने के लिए छोड़ सकते हैं। अब मैंने उसी वाले घी में एक एक करके सारे ड्राई फ्रूट्स को 1-2 मिनट के लिए रोस्ट कर लिया है। ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने इसमें 1 मुट्ठी लिया है। आप इसमें अपनी चॉइस के कोई भी ड्राई फ्रूट्स और ऐड कर सकते हैं। किशमिश रोस्ट करने के बाद ये मैंने थोड़ी सी चिरौंजी ली है। अगर आप इसको स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं, बट अगर ऐड कर देंगे तो अच्छा फ्लेवर आएगा। अब इसमें 1 और बड़ा चम्मच घी डाल के ये मैं गोंद को फ्राई करूँगी जब तक ये फूल जाए। ये एक चीज़ है जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इसमें, जिससे कि बोन्स के लिए और आईज़ के लिए और प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए ये बहुत फ़ायदा देगा। अब ये मैंने 1 कोकोनट को पूरा ग्राइंड कर लिया है। इसको भी हम कलर चेंज होने तक रोस्ट कर लेंगे। ये कोकोनट भी अब रोस्ट हो गया है, इसको भी हम सूजी के साथ ही निकाल के ठंडा कर लेंगे। अब ये सारे ड्राई फ्रूट्स हमारे रोस्ट हो चुके हैं। अब इसमें से हम किशमिश और चिरौंजी को छोड़ के हम बाकी सारे ड्राई फ्रूट को ग्राइंड कर लेंगे। और ये हमारी सूजी और कोकोनट है, इसमें हम ग्राइंड कर करके ऐड कर लेंगे। सबसे पहले मैंने काजू, बादाम और अखरोट को ग्राइंड कर लिया है। उसके बाद मैंने मखाने और गोंद को एक साथ ग्राइंड करके इसके अंदर ऐड कर दिया है। बाकी हम किशमिश और चिरौंजी ऐड कर देंगे। ये मैंने 3-4 हरी इलायची का पाउडर ले लिया है इसमें ऐड करने के लिए। अब इसमें ये सेकंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, दखनी मिर्च। ये आप ज़रूर ऐड करें अगर आप इसको प्रेगनेंसी के बाद के लिए बना रहे हैं, या फिर अगर आपके घर में किसी की आई साइट वीक है तो आप इसको ज़रूर डालें। अब इसके बाद आधा कटोरी मैंने सूजी ली थी, उतनी ही आधा कटोरी मैंने ये मिश्री का पाउडर बना लिया है। आप चाहे तो इसमें खांड ऐड कर सकते हैं या फिर बूरा ऐड कर सकते हैं। अब ये रेसिपी बनके रेडी है एकदम। आप इसको विंटर्स में ज़रूर बनाएं। गोंद के वैसे भी काफ़ी सारे बेनिफिट्स होते हैं, तो आप इसमें गोंद और दखनी मिर्च ज़रूर ऐड करें। और अगर आपको इसके लड्डू बनाने हैं तो इसमें थोड़ा और घी डाल के इसके लड्डू भी बन सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें और इस विंटर्स में इसको ज़रूर बनाएं।